सभी मित्रों को नमस्कार। आइए दूसरी राशि वृक राशि के नेचर स्वभाव के विषय में आप लोगों को अवगत कराएं। सबसे पहले वृक राशि की स्त्री का स्वभाव कुशल गृहिणी, व्यवहार कुशल, सहनशील, हठी, मितव्ययी, एकत्र धन को अचानक प्रकट करने की इनमें क्षमता होती है, जिसके कारण ये किसी को भी आश्चर्यचकित कर देती हैं। इनका प्रेम बहुत ही सहज होता है और निष्कपट होता है। जिस पर विश्वास कर लेती हैं तो उस पर सर्वस्व न्यौछावर कर देती हैं। ये प्रशंसा सुनने की इच्छुक होती हैं। इस प्रकार ये वृक राशि की स्त्री का स्वभाव। आइए अब जानते हैं वृषभ राशि के पुरुष का स्वभाव, जातक का स्वभाव। हठी, भावुक, महत्वाकांक्षी, सुख ऐश्वर्य के साधन जुटाने में उद्देश्य इनका रहता है। व्यवहार कुशल, सहनशील, दृढ़ तथा कर्मरत रहते हैं। लक्ष्य को पा लेते हैं। आलस्य इनकी आकांक्षा पूर्ति में बाधक है। चिड़चिड़े भी कुछ जातक वृक राशि के माने जाते हैं। इनका स्वभाव होता है। प्रेम के क्षेत्र में ये पूर्ण होते हैं और व्यावहारिक होते हैं। ये सफल एवं अनुभवी गृहस्थी कहे जाते हैं। उम्मीद है आप सभी को वृक राशि के स्वभाव के बारे में जानकारी प्राप्त हुई होगी। अन्य राशियों के स्वभाव के बारे में जानने के लिए आप हमारी समस्त ये ज्योतिष स्वभाव ज्ञान श्रृंखला की सभी वीडियोस अवश्य देखें। नमस्कार।